हेलो फ्रेंड, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हो टेक्नीशियन सोनू यूट्यूब चैनल। फ्रेंड देखिए, आज मेरे पास आया है एक हमारा स्ट्रेंजर का मिक्सचर। हाँ, ये हमारा एक 6 चैलेंज हमारा मिक्सचर है और ये बहुत ही ज़्यादा फेमस वाला एक मिक्सचर है जो हमारा SM6 नाम से हमारा मार्केट में अवेलेबल है। ठीक है, तो ये एक इको मिक्सचर है, आप इनमें माइक भी चला सकते हो। ठीक है, और ये वाला मिक्सचर में फ्रेंड हमारा एक प्रॉब्लम है, मतलब इसका जो आउटपुट है ना हमारा एलआर, वो बिल्कुल भी नहीं निकल रही है। तो मैं इसे आज आपको रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि आपके पास अगर मिक्सचर है वो बिल्कुल चालू कंडीशन में है लेकिन फिर भी उसका कोई भी आउटपुट नहीं है, मतलब कुछ भी आउट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो देखिए इनके पीछे हमारा 2 आउटपुट है और बाकी हमारा 6 हमारा इनपुट है। ठीक है, तो आप इनमें गाना भी इनपुट कर सकते हो और माइक्रोफोन भी इनपुट कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए हमारे एक स्विच भी है जो ऑन ऑफ करने के लिए है। तो देखिए, तो चलिए, तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसे पहले से खोल के रखा था क्यों ना, मैं यहाँ पर काम कर रहा था, सोचा आपको भी थोड़ा दिखा दूँ। यहाँ पर एक छोटा सा ट्रांसफार्मर है, हमारा 12 जीरा का एक ट्रांसफार्मर होता है और यहाँ पर हमारे एक रेगुलेटर हमारा सप्लाई है। ठीक है, मतलब एक फ़िल्टर होता है, उसके बाद रेगुलेटर होता है, दो हमारा रेगुलेटर आईसी देके। और देखिए यहाँ पर हमारा सब कुछ है, हमारा जितना भी हमारा कंट्रोलर है, तो एक बीटी बोर्ड के जैसा ये दिखता है लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ अलग है। इको है और हमारा पेन वगैरह बहुत सारा कुछ हमारा अलग होता है। ठीक है, तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर आईसी था एक, पहले से मैंने आईसी को खोल लिया और खोलने के बाद मैंने एक आईसी बेस लगा लिया। और यहाँ पर जो आईसी था फ्रेंड आप देख लीजिए, ये हमारा 4558 जो आईसी होता है ना, हमारा 45 और हमारा 58 का जो आईसी होता है। तो देखिए 4558 जो हमारा आईसी होता है बहुत ही अच्छा आईसी है, हमारा ओपीएम आईसी होता है एक ऑडियो के लिए। तो देखिए ये वाला आईसी हमारा ख़राब हो गया। ठीक है, तो इसलिए इसका ऐसा फॉल्ट आ रहा था। तो ये मिक्सचर में अगर ज़्यादा कुछ फॉल्ट नहीं होता, इसका सप्लाई अगर ठीक ठाक है तो आप इसका आईसी चेंज कर दो, आपका काम ज़रूर हो जाएगा। और देखिए मैंने एक नया वाला आईसी ले लिया जो हमारा बहुत ही अच्छा है। और फ्रेंड आप आईसी हमेशा अच्छा क्वालिटी का ही लगाए, वरना आपका गेन कम हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए मैंने एक अच्छा आईसी ले लिया और मैंने बेस इसलिए यहाँ पर लगाया, अगर मेरा आईसी मैंने नया लगाया फिर भी वो अगर नहीं वर्किंग करता है तो मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ फ्रेंड। ठीक है, तो आप जब भी आईसी को चेंज करें फ्रेंड, आप पहले उसका एक आईसी बेस लगा लीजिए, आपको काम करने में आसानी होता है। ठीक है, क्यों ना फ्रेंड मार्केट में काफ़ी सारे आईसी ख़राब भी होता है। आपने सोचा मैंने नया आईसी लगा लिया फिर भी अगर वर्किंग नहीं कर रहा है तो आप सोचोगे फॉल्ट किधर, मतलब फ्रेंड दूसरा कहाँ पर फॉल्ट है, लेकिन नहीं फ्रेंड यहाँ पर ही फॉल्ट है। और आपके पास अगर 4558 आईसी नहीं है तो आप यहाँ पर ये वाला आईसी भी लगा सकते हो, हमारा जो 5532 जो आईसी होता है ये भी आप लगा सकते हो, आपका कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, इनमें फ्रेंड ज़्यादा कुछ फॉल्ट नहीं होता है, तो आईसी वगैरह चेंज कर दीजिए और वोल्टेज अगर ठीक है तो सब कुछ ओके हो जाएगा। तो मैं इसे फटाफट चेंज कर लेता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।